मार्केट हो या जिंदगी, जाबिर भाई के साथ गेम फुल टाइट था। फिर प्लम्बर से काम कराते हुए भाई बोले, भाई नीचे का काम तो खत्म हुआ, अब बारी है ऊपर की, चलो कुछ पूछते हैं। अपने बारे में कुछ बताओ। क्या कि मेरा काम एकदम अर्जेंट रहता है। हाँ, मेरा काम तो हमेशा अर्जेंट रहता है। भाई को बुलाए अर्जेंट में काम कराने के लिए। मैं परदेसी बाबू हूँ, देखो परदेसी बाबू पढ़ करके निकल जाएंगे यहाँ से तो मेरा काम आसान हो जाएगा। हाँ, हम चले जाएंगे तो हमारे पास सत्या भाई है, कुछ रहेगा तो फोन पे चले जाते एक बार में। कहाँ से? हम तो यूपी से रहते हैं भाई। कौन सा जगह से? यूपी लखनऊ। अच्छा, क्या करते हो? कुछ नहीं, ऐसे ही पढ़ाई करता हूँ बस यार। दोस्तों, सत्या भाई को ना डिस्टर्ब करते हुए यहाँ से चलते हैं, कभी काम ही खराब हो जा।